ईरान और इसराइल के दरमियान इतनी ख़तरनाक किस्म की जंग छिड़ी हुई है, पूरी दुनिया को टेंशन हो रही है कि शायद वर्ल्ड वॉर 3 शुरू होने वाली है। लेकिन मेरे घर वालों की अलग ही टेंशन है। उन्हें इस बात की परेशानी हो रही थी कि इफ्तारी में सिर्फ 30 मिनट रह गए, अभी तक पकौड़े और समोसे क्यों नहीं बने। पहले तो मैंने सोचा कि बाज़ार से मंगवा लेती हूँ, लेकिन जैसे ही ब्रेड देखी ना, तो मेरे जहन में ना फ़ौरन से एक प्लान आया। बस फिर क्या था, मैंने जल्दी से पकौड़ों का मिसा बना के भाई को दिया कि प्लीज़ इनको फ्राई कर दो। खुद मैंने सारी वेजिस में मैश पोटैटो डाले, थोड़े से क्रीम और दूध डाल के एक मज़ेदार सा मिक्सचर तैयार किया और उन्हें ब्रेड में फिल करके ना उसे समोसे की शक्ल दे दी। और ये इतने मज़ेदार और इतने क्रिस्पी समोसे बने थे ना, वो भी सिर्फ 10 मिनट में, कि मेरे घर वाले तो देख के हैरान ही रह गए।